राइट कैमरा एक्शन। खैर है, देखें भाई एंट्रेंस तो हो रही है हमारी सामने। सही है। ये दो दुकानें हम साए की वजह से यहाँ खड़े हुए हैं क्योंकि बहुत गर्मी हो रही है। ये काम ये जो बने हुए हैं ये घर है। बच्चियाँ सुना बहुत प्यारी हैं, दिखती नहीं है मगर आवाज़ तो नहीं जा रही होगी। सही है, दीवारें सही है। ये गैप है और ये गैप जा रहा है। अरे सारी तो बनाई हुई है ना वैसे तुम लोगों ने, पहले भी तो बनाई हुई है तुम लोगों ने सारी, है ना? नहीं वो इसको प्रॉपर बनाने में कुछ हफ्तों से। अच्छा, बाकी ये जो बना हुआ है ये मेरे ख्याल से आपके बाथरूम है। अच्छा, तुम लोग को अभी लाइनें वाइनें कब डालोगे? पता नहीं, डाल वाल भी दूंगी शायद। नहीं बे, लाइन कहाँ डाली हुई है। डालेंगे। दूसरा ये है कि लाइन और ये इसके अंदर डक बनता है पहले ना? वो बनेगा ना पूरा। हाँ बनेगा पहले ना होलो का डक बनेगा। हाँ। बाथरूम वगैरह के लिए उसकी छत में भी बनता है और नीचे भी बनता है। एग्जिट है। आपको स्विमिंग पूल दिखाते हैं अब। ये रहा स्विमिंग पूल, सरिये लगे हुए हैं। ये रहा, और इसमें कोई वो नहीं लगा हुआ है ढक्कन। बाकी पूल ये रहा, नहाना हो तो हारिस भाई चले जाना। ये सीढ़ी है, पूल ये देख लिया भाई, काफ़ी है। ये गैप बीच में आ रहा है। यहाँ से 3 प्राडो आया करेंगी घर के अंदर। प्राडो यहाँ से घुसा करेंगी। मुंह से पानी खींचना तो देख आएगा नहीं आएगा तो चलो मुँह नहीं लाता मैं भी, वरना रोज़ा है गलती से भी बाल्टी आल्टी नहीं है। अभी ये मिनल स्टेट क्यों रखा था नाम? हाँ पता नहीं तो मिनल स्टेट क्यों रखा था भाई? बेटे तुम्हारे अब्बा की ख्वाहिश होगी मेरी बेटी होगी तो मिनल नाम रखूँगा उसका। तो ये है, ये साथ में घर रखी। हाँ देख लो हारिस भाई, सही है।